ये भाई आए हैं हमारे पास जॉन डीयर ट्रैक्टर लेके। इनकी बढ़िया हैवी वाली छतरी लगाई है, आगे यू पाइप लगाया है, उसमें फ्रंट में शीशा भी लगवाया भाई ने। इसमें पूरा हैवी काम कराया है जी। क्या नाम है भैया अपना? नाम है भाई मातो बहनी से आता, बहुत बढ़िया काम हुआ है। अच्छा, और क्या कहना चाहोगे और भाइयों बहुत को? बढ़िया, अगर आओ तो भाई इसी दुकान पर आइए, बाकी तो सारे खुद बैठे हैं भाई ने पूरा सपोर्ट किया मेरे साथ। रात के 10:30 बज गए हैं, भाई का काम अब कंप्लीट हुआ है, पूरा बढ़िया काम करके दिए भाई को। ठीक है जी, राम राम जी।